रिसेंटली म्यांमार में 7.7 डिग्री का भूकंप आया, जिसका असर उसके पड़ोसी देश थाईलैंड और इवन चाइना तक पर देखने को मिला, जिसकी वजह से अब तक म्यांमार में 3000 से भी ज्यादा लोगों की मौत और 4500 से भी ज्यादा लोग इंजर्ड हुए हैं। लेकिन आखिरकार म्यांमार में इतना तेज भूकंप आया क्यों? देखिए, म्यांमार देश के लिए सबसे बुरी चीज है उसकी लोकेशन, क्योंकि जो म्यांमार देश है वो 2 नहीं बल्कि 4 टेक्टोनिक प्लेट्स के ऊपर बसा हुआ है। इन प्लेट्स का नाम है यूरोशियन प्लेट, इंडियन प्लेट, सुनाडा प्लेट और बर्मा माइक्रो प्लेट। और इस एरिया में ये प्लेट्स काफी ज्यादा एक्टिव रहती है और थोड़ी सी भी मूवमेंट इन प्लेट्स में होते ही इस इलाके में भूकंप के चांसेस बढ़ जाते हैं। और 28 मार्च को इंडियन प्लेट और यूरोशियन प्लेट में घर्षण होने की वजह से ही म्यांमार में 7.7 डिग्री का भूकंप आया।